अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में जो हम बात करेंगे दोस्तों वो है बाइक गीली आवाज़ क्यों निकालती। वो सही आवाज़ नहीं होती है, इसके कुछ वजूहात होते हैं, हम इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले दोस्तों इस बाइक में जो है दोस्तों इसमें PZ30 कार्बोरेटर लगा हुआ है, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। दोस्तों ये कार्बोरेटर हर बाइक में नहीं चलता है दोस्तों, अगर उसकी सेटिंग सही से नहीं की होगी तो। अगर सही होगी तो फिर भी चल जाएगा, लेकिन ज़्यादातर ऐसा होता है कि मिसिंग करना शुरू कर देती है बाइक या घुटना शुरू कर देती है। पहले तो आप इस बाइक की आवाज़ चेक करें। वैसे तो ये बाइक पेट्रोल एवरेज भी सही दे रही है और स्पीड भी सही है, लेकिन कभी कभी इसमें गीली आवाज़ आ जाती है, जैसे पेट्रोल ज़्यादा पी रही हो। इसका एक ये मसला हो सकता है दोस्तों कि कहीं से ऑयल लीक कर रहा हो इंजन, तो जो ऑयल है साइलेंसर में जाके गीली आवाज़ निकालता है। और अगर ऑयल लीक नहीं कर रहा हो तो हमारे कार्बोरेटर के एयर मिक्सचर में जो है उसमें मसला हो सकता है दोस्तों, हमें उसको देखना चाहिए। ये देखे भाई, मैंने कार्बोरेटर जो है पूरा खोल दिया है। ये जो इसका मिक्सचर आप देख रहे हैं दोस्तों, ये जो इसमें जाम हो गया था पूरा, इसको मैंने खुद से नहीं खोला है, ये मैं बाहर से मैकेनिक के पास से खुलवा के लाया हूँ। बहुत टाइम लगा था इसको खोलने में। दोस्तों इसका मिक्सचर सही है, लेकिन इसका जो स्प्रिंग होता है ना, स्प्रिंग के ऊपर एक लोहे की वाशल लगी होती है, लेकिन इसमें आप देख सकते हैं वाशल पहले लगी हुई है, स्प्रिंग उसके ऊपर लगी हुई है, इसलिए स्प्रिंग जो है ना उसी में जाम हो गई है। और दोस्तों क्योंकि पहले उसके स्प्रिंग आता है मिक्सचर के ऊपर, उसके बाद लोहे की वाशर आती है, और उसके बाद जो है एक रबड़ की वाशर आती है, ओ रिंग जिसे कहते हैं। इसके अंदर अगर आप देखें दोस्तों तो इसमें जो है इसकी स्प्रिंग फंसी हुई है। खैर वो स्प्रिंग तो मैं निकाल लूँगा, लेकिन इसका जो रबड़ की जो रिंग है ना दोस्तों, ओ रिंग जिसे कहते हैं, वो इसमें नहीं है। और मैंने बाहर ढूंढने की कोशिश भी की, लेकिन मेरे को मिला नहीं, ना मिक्सचर मिला ना इसका ओ रिंग मिला मेरे को। ओ रिंग का काम है दोस्तों एयर और फ्यूल को जो है कंट्रोल में इंजन में भेजता है, वो लीक नहीं होने देता। वो अगर नहीं हो तो कभी कभी काम चल जाता है, लेकिन कभी कभी जो है ऐसे मसले खड़े हो जाते हैं, जिससे हमको ऐसा लगता है बाइक गीली आवाज़ निकाल रही है और पेट्रोल ज़्यादा पी रही है, लेकिन पेट्रोल ज़्यादा पी नहीं रही होती। आपने जेट्स को बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाना है, जेट जो है वही सही है। हाँ अगर खोल के साफ़ करना हो तो साफ़ कर लो, लेकिन वही उसी साइज़ के लगाओ। साइज़ में आपको चेंजिंग नहीं करनी है, क्योंकि एक नंबर कम ज़्यादा से जो है आपका इंजन जो है ख़राब हो सकता है, उससे पेट्रोल कम ज़्यादा हो सकता है, और या तो बाइक एकदम कम पेट्रोल पे चलेगी या एकदम बहुत ज़्यादा पेट्रोल चला जाएगा, उसमें जो है बाइक ख़राब हो सकती है। जैसा आप इस जेट में देख सकते हैं दोस्तों, इसमें जो है मट्टी लगी हुई है, ये मट्टी को मैं साफ़ वाफ़ करके लगा दूँगा। मट्टी की वजह से दोस्तों इसके जो होल्स है वो बंद हो जाते हैं, उसकी वजह से भी जो है पेट्रोल थोड़ा ज़्यादा इंजन में जाना शुरू हो जाता है। ये तो खैर दोस्तों PZ30 का कार्बोरेटर है, इसका सामान इतना नहीं मिलता, लेकिन अगर दोस्तों 70 का कार्बोरेटर है और उसमें अगर ये मसला आ रहा है तो आप उसका जो है फ्यूल मिक्सचर जो है आप चेंज करवा सकते हैं। अच्छा दोस्तों ये जो है ये फ्लूट पिन है, इसका जो है दोस्तों इसका मसला नहीं है, क्योंकि अगर मसला होता दोस्तों तो कार्बोरेटर जो है फ्यूल लीक करता। तो दोस्तों इसका मैं मिक्सचर चेंज करूँगा पहले, और उसके बाद जो है मैं इसके ऑयल लीकेज का मसला हल करूँगा। उसके बाद जो है दोस्तों इस बाइक की गीली आवाज़ जो है आना गायब हो जाएगी, यानी एकदम ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि बाइक गीली आवाज़ किस वजह से निकालती है। तो मिलते हैं दोस्तों किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।